Hey guys, welcome to another vlog. So today I'm here. Again I'm here with Throne MTV. हाय गाइस। So आज हम करने वाले हैं मेरी बाइक की सर्विस. So जब से मैंने इसको परचेस किया है अराउंड 1.5 ईयर हो चुका है इस बाइक को कंप्लीट हुए या सर थोड़ा सा ज़्यादा हो गया होगा, बस इतना ही हुआ है. 15 to 18 मंथ हुआ होगा इस बाइक को कंप्लीट हुए. तो मैंने तब से लेके अब तक इसको नहीं खोला, इसकी सर्विस नहीं करी. तो सडनली रोन आया तो मेरे माइंड में आया कि अब हम लोग क्या करेंगे, सर्विस करेंगे, फुल सर्विस करेंगे इसकी बाइक की. तो फुल सर्विस मतलब मैंने ऐसे फुल सर्विस हम लोग उसको पूरा ओपन करेंगे, एक एक पार्ट वापस असेंबल करेंगे विद न्यू ग्रेसिंग, विद क्लीनिंग एंड वॉशिंग एवरीथिंग. चलो देखते हैं आगे. ये देखो इतनी गंदी है इसकी चेन, पता नहीं किस जमाने में साफ किया होगा. so let's start it bro. सो गाइज अभी फ़िलहाल हम नवी की बाइक सर्विस करने वाले हैं और सर्विस करने के लिए हमारे पास कोई तो लोकल ग्रीस है, ग्रीस करना पड़ेगा. पाक टूल की मल्टी टूल किट है, सारे एलाइन है मेरे पास, मकॉफ है जिससे अभी क्लीनिंग करना है, बॉटम ब्रैकेट ओपनिंग करने के लिए यूरो बॉटम ब्रैकेट टाइप टूल है जिससे हम यूज़ करेंगे, और काफ़ी इसकी पुरानी लोकल टूल्स हैं, और मोटूल बाइक ब्रांड का चेन ल्यूब है, चेन क्लीनर है. एंड चलो शुरू करते हैं फिर इसकी बाइक सर्विस करना पूरी. काफ़ी मेहनत के बाद में पूरी बाइक खोल दी हम लोगों ने, पूरी मतलब पूरी. ये फ्रेम है गया वैसा. रोड कितना वेट है फ्रेम में? काफ़ी लाइट है यार, काफ़ी लाइट. अब मुझे तो खुद मन कर रहा है यार. बाकी मिस्त्री बुलाए हमने बॉम्बे से, सफाई में लगे पड़े हैं. तो आफ्टर वॉशिंग और हमारा खाना होने के सब कुछ होने के बाद में मीट न्यू पर्सन है. हेलो अभी राठौर, छोटा बच्चा. सो हमने पूरा सेटअप कर लिया है. अब मैं आपको दिखाता हूँ, थोड़ा इधर शेडो नहीं चाहिए ज़रा, मैं आपको दिखाता हूँ मेरी बाइक. तो ये है हब. तो फ्री हब, अभी तो फ्री हब बना हुआ है, बट अब लोग हम इसमें क्लिप्स वगैरह लगा देंगे. क्लिप्स दिखा, बॉल एंड स्प्रिंग्स लगा देंगे जिससे ये कैसे आवाज़ करता है. हाउ डज इंडक्शन मोटर स्टार्ट्स?
सर्विसिंग हो देना। बस प्रॉपर है। हमने फिट कर दिया है। ये साउंड ब्रो, आई लव दिस साउंड। तो गाइस बाइक इज़ रेडी। बस थोड़ा सा प्रॉब्लम रह गया, इसमें ब्लेडिंग करना है हम लोगों को। थोड़ा हमने खोलते टाइम ना थोड़ा लूज़ हो गया था, तो ऑयल निकल गया बाहर ब्रेक से। बाइक इज़ परफेक्टली रेडी। मैं तो यहाँ पे बैठने वाला था और इसने मुझे धक्का दे दिया। मेरा बर्गर बच गया तू मेरे भाई। So bike is almost ready. Yeah baby. First service complete. Mission complete. क्या कहना चाहोगे इसके पीछे वाले मेन आदमी जिसने पूरी बाइक की सर्विस की है इन फ्री ऑफ कॉस्ट, और मैंने अपनी और वो अपनी सर्विस कर रहा है बर्गर के साथ में। हमें भी लेके आया खाने के लिए पीने के लिए। तो बेसिकली इंस्पायर्ड मेरे को सर्विस करना था काफ़ी टाइम से। मैंने मेरी बाइक तो हमेशा यूजुअली करता रहता हूँ, और नवी ने बताया कि जब से खरीदा एक बार भी सर्विस किया नहीं, तो हमने प्लान बनाया आज सुबह सर्विस करनी हो गई है। सिर्फ ब्लीडिंग करना है, ब्लीड कर। हमें यहाँ पे काम करते हुए पूरे 5 घंटे हो चुके हैं। ओवर 5 आवर्स है ना, 5 आवर्स से ऊपर हो गया। और हमने सिर्फ खाना खाया बीच में 15 मिनट बस। दैट्स इट।